सो गाइस आज हुई है बहुत सारी बारिश, तो ये है हमारा पार्क। तो आपको लेके चलते हैं पार्क के अंदर और दिखाते हैं कैसे हमारा पार्क स्विमिंग पूल बन गया। ब्रो बच्चे भी ये स्विमिंग कर रहे हैं। लोग मुझे फ़ोटो खींचने के लिए बोले जा रहे हैं, जैसे मैं फोटोग्राफर हूँ। ये देखिए बच्चे आ रहे हैं, अब इनकी फ़ोटो भी खींचनी पड़ेगी। इससे पहले कि ये फ़ोटो खिंचवाएं मुझे कट ले लेते हैं। भाई चल रहे यार, बहुत लोग फ़ोटो खिंचवाने को बोल रहे हैं। तो पहले फ़ोटो दिखा दे हमारी। तेरी फ़ोटो दिखा दूँगी घर पे। चल भाई बहुत हो गया, चल ले भाई। तू फोन रख के। वैसे मैं भी यहाँ पे कुछ कर दे रही हूँ। ये देखिए नींबू का पेड़। और अब मुझे लगता है घर चला जाना चाहिए क्योंकि मेरा आईफोन जो है बिल्कुल भीग चुका है पानी में। सो चले। और यहाँ पे आंटियाँ अपनी फ़ोटोज़ मांग रही हैं जिन्होंने मेरे फ़ोन से क्लिक करवाई थी। तो मैं आप सबको बता दूं कि ये हमारा पार्क था जो कि आज स्विमिंग पूल लग रहा है और सब लोग बाहर आ चुके हैं, मज़े कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा बैडमिंटन कोर्ट भी था। सो काफ़ी मज़ा आया ओवरऑल। वीडियो बन रही है। वॉचिंग माई फर्स्ट व्लॉग। सो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और प्लीज़ अगर आपको लगता है कि कोई भी इम्प्रूवमेंट व्लॉग में होनी चाहिए तो प्लीज़ बताएं ताकि अगला व्लॉग काफ़ी अच्छा बन सके। सो आज का जो व्लॉग था काफ़ी रैंडम था, अनप्लान्ड था, बिकॉज मैं बहुत दिनों से व्लॉगिंग करने की सोच रही थी और आज मुझे छोटा सा कंटेंट मिला जिसका मैंने व्लॉग बना दिया। सो I will meet you in next vlog. Till then, be safe.